देखो गाइस, आज हम आपके लिए लाए हैं एक नया टॉयज। देखो ये पुलिस की कार है। देखो ट्रक जेसीबी वाला, एकदम बढ़िया बढ़िया नाइस। चलो अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं गाइस। चलो अब इसको खोलते हैं जल्दी से। देखो गाइस, इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हम। देखो जल्दी से इसको खोलते हैं जल्दी से और देखते हैं इसके अंदर कैसे क्या निकलता है। वाओ गाइस वाओ, देखो इसमें। तो चलो गाइस इसको खोलते हैं जल्दी से, देखते हैं। वाओ देखो गाइस, एम्बुलेंस। वाओ देखो देखो चल रही है। इसको यहाँ पे रखते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है गाइस। देखो एक और कार, ये तो पुलिस की गाड़ी है गाइस। देखो ये तो पुलिस की कार है। वाओ अमेजिंग, इसको भी यहाँ रखते हैं। अब देखते हैं इसमें क्या है। अब इसको पूरा चलो पन्नी से बाहर निकालते हैं जल्दी से। देखो गाइस जल्दी से इसको पन्नी से बाहर निकालते हैं। जल्दी से लाइक करो गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो। और भी नए नए खिलौने लाए हम आपके लिए, दिखाएंगे। जल्दी से वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब करो। वाह गाइस, चलो देखते हैं। अब ये हमने पन्नी से बाहर निकाल दिया है। अब देखते हैं हम इसमें क्या क्या है गाइस। गाइस देखो अभी भी हमारे पास दो गाड़ी है इसके नीचे। देखो एक ये है, एक देखो ये रही गाड़ी, एक ये रही गाड़ी। अब इसको कैसे निकालना है देखते हैं। अब इसको गाइस ऊपर करते हैं हम जल्दी से। अब इसको निकालते हैं। वाह गाइस देखो, अब हम इसको निकालते हैं जल्दी से। कैसे निकलती है ये। वाह गाइस देखो, अब इसको निकालते हैं जल्दी से। तो गाइस चलो इसको जल्दी से निकालते हैं। देखो अब हम ही निकालते हैं इसको, गाड़ी को। वाह ये कार नीचे आ गई। अब चलो चलो इसको अभी उन्हीं के पास लेके जाते हैं, उन सारी कारों के पास। चलो चलो चलो। वाह चलो यहाँ पे आ गए। इसको भी निकालते हैं अंदर से। आज अब इसको चलो ट्रक को टेढ़ा करते हैं एक बारी। ट्रक को टेढ़ा करके गाड़ी को निकालते हैं। निकल लिया। तो गाइस आप देख सकते हैं हमने इसको भी जल्दी से निकाल लिया है नीचे, और ये पीछे जाके अब चलो इसको भी उसी के पास लेके जाते हैं जल्दी से। वाह गाइस लाइक करो वीडियो को। वाह गाइस चलो अब ये सारी नीचे उतर के आ गई हैं, ये चारों की चारों गाड़ी। तब गाइस देखते हैं इनको। वाह गाइस देखो हमारे पास 4 गाड़ी और ये ट्रक आ गया है पूरा। अब चलो इस ट्रक को बंद करते हैं जल्दी से। वाह गाइस देखो इस ट्रक को यहाँ से बंद होगा, ये देखो। अब इसको बंद करते हैं हम। वाह गाइस देखो बंद हो गया। अब इस ट्रक को लेके जाते हैं। चलो कहाँ चलेगा ये। चलो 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 चलो। वाह ये कहाँ जा रहा है भाई, ये तो मोटू सेठ के पास जा रहा है। वो कहाँ जा रहा है। ओ भाई इसने तो मोटू सेठ के ऊपर चढ़ा दी गाड़ी। वाह गाइस कहाँ जा रहा है, देखो मोटू सेठ के ऊपर चढ़ा दी इसने तो। अब गाइस देखो अब ये घुमा के लेके आ रहा है गाड़ी को। वाह गाइस देखो देखो जल्दी से। अब ये घुमा के लेके आ रहा है गाड़ी को, देखो। वाह गाइस वाह देखो। हुर्रे गाइस, ओए वाह। अब देखते हैं ट्रेन चला के देखते हैं गाइस, ट्रेन कैसे चल रही है। वाह गाइस देखो हमने फिर ट्रेन भी चला दी अब। वाह ये देखो एक और गाड़ी आ गई इसके पीछे पीछे। चलो इसको साइड कर देते हैं अब। वाह गाइस देखो अमेजिंग कैसे चल रही है गाड़ी, देखो गाइस। वाह गाइस वाह देखो गाइस वाह। चलो अब इन सबको इस गाड़ी में भर देते हैं हम, वापस रख देते हैं इस गाड़ी में। चलो इसका गेट खोलते हैं गाड़ी का और इन सबको वापस चढ़ा देते हैं। वाह गाइस देखो अभी अपने घर जा रही हैं सारी की सारी गाड़ी। देखो गाइस लाइक करो। वाह वाह गाइस एक अपने घर के अंदर चले गई है। वाह गाइस अब ये दूसरी गाड़ी भी जा रही है, देखो ये भी अपने घर जा रही है। वाह गाइस लाइक करो। वाह गाइस देखो तीसरी गाड़ी भी आ रही है अपने घर जाने के लिए जल्दी से, और ये ऊपर चढ़ रही है। और ये देखो अंदर गई, अपने घर में गई ये भी। गाइस लाइक करो जल्दी से। गाइस देखो अभी चौथी गाड़ी भी, लास्ट गाड़ी आ रही है और ये अपने घर जा रही है जल्दी से, देखो। और ये जल्दी से चढ़ गई इसमें। देखो गाइस ये सारी अब अपने घर के लिए चढ़ गई हैं और अब इसको हम बंद करते हैं जल्दी से। देखो गाइस जल्दी से हम बंद करके अब इनके घर भेजते हैं इनको। चलो गाइस अब इनको इनके घर भेज देते हैं हम। चलो चलो जल्दी जल्दी घर चलो, घर चलो जल्दी जल्दी। चलो गाइस वो गाड़ी तो अपने घर गई। अब देखते हैं हमारे पास क्या क्या है।
अब देखो गाइस ये हमारे पास, देखो ये बाइक पे आदमी और ये हेलीकॉप्टर भी है हमारे पास। देखो गाइस ये घूमता भी है, देखो देखो गाइस, देखो घूमने वाला हेलीकॉप्टर। इसको अगली वीडियो में दिखाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और एक क्रेन भी चला के हम अगली वीडियो में आपको दिखाएंगे। और देखो ये सारे खिलौने आपको अगली वीडियो में हम चला के दिखाएंगे गाइस, इसलिए लाइक करो वीडियो को जल्दी से और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय।